मोटी बात थोड़ी ना है। अरे बहन का So hello everyone and welcome back to the channel. So today we'll be recording the pure sound of the Acropovic replica exhaust on the Yamaha Front V3 जो कि मेरे फ्रेंड की। इससे पहले इसमें था लियोविंस। अगर आपने पुरानी वीडियो देखी होंगी तो उसमें लियोविंस वाली वीडियो भी मैंने बनाई हुई है, 2 वीडियोस एक्चुअली, आप जाके देख सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो अभी चलते हैं और इसकी आवाज़ सुनते हैं। पहले आपको इसकी आवाज़ ऐसी सुना देता हूँ, उसके बाद थोड़ा चला के देखेंगे, चलाते हुए ज़्यादा पता चलेगा कि कैसी आवाज़ है। सो दिस इज़ द साउंड ऑन आइडल स्टैंडिंग। अब इसे थोड़ा चला के देखते हैं। तो होप करते हैं आपको आज बाइक की अच्छी लगी होगी। तो अच्छा लगा हो तो डू लाइक, कमेंट, शेयर एंड मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन बाय, टेक केयर, सी या, राइड सेफ।